के टेक के हिंदी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए लाल कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं लैपकेयर के चिल मैट लैपटॉप कूलर के बारे में। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। मैंने इसे अमेज़ोन से परचेज़ किया था। ये आपको अमेज़ोन पे मिल जाएगा अप्रॉक्सीमेटली 700 के आसपास आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। गर्मियों में आप जब अपना लैपटॉप आप यूज़ करते हो तो काफ़ी हीट मारता है, आपका लैपटॉप काफ़ी हीट मारता है, तो उसके लिए काफ़ी बेटर है ये लैपकेयर का चिल मैट। और फ्रेंड्स इसकी खासियत ये कि इसमें आपको 12 महीने की वारंटी मिलेगी और डूल फ़ैन मिलेगा इसके अंदर। 15.6 का लैपटॉप आप इसमें ईज़िली रख सकते हो। यानी इसकी जो स्टैंड कैपेसिटी है 15.6 की है और डूल USB पोर्ट के साथ है विद LED बल्ब के साथ, और काफ़ी अच्छा है लैपटॉप ये। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं इसके अंदर क्या है। वाह, कुछ इस तरीके की पैकिंग आपको इसके अंदर मिलेगी। इसे रखते हैं साइड में। और ये आपका लैपकेयर का चिल मैट आप देख सकते हो। 2 फैन लगे हैं इसके अंदर और बॉक्स में आपको मिलता है एक मैनुअल और इसकी वायर। चलिए बॉक्स को रखते हैं साइड में। और ये आपकी वायर है जिससे आप कनेक्ट करोगे। बैक साइड आप देख सकते हो, इसको कनेक्ट करने के लिए 2 USB पोर्ट आपको दिए गए हैं। इसके अंदर आपको USB लगानी है और उसके बाद जो आपका लैपटॉप है ये आपको पावर देनी है। एक आपको USB यहाँ पे लगानी है और आपको दूसरी USB से अपने लैपटॉप पे कनेक्ट करनी है। आप इसे पावर बैंक पे भी कनेक्ट कर सकते हो या आप फ़ोन चार्जर के ऊपर भी लगा के इसको पावर दे सकते हो। फ्रेंड्स इसकी खासियत ये है कि इसमें आपको स्टैंड भी मिल जाएगा। आप देख सकते हो इसके अंदर स्टैंड भी रख सकते हो, आप स्टैंड करके भी आप इसके अंदर रख सकते हो। काफ़ी बेटर आपको मिलने वाला है। लैपकेयर की तरफ से है, 12 महीने की वारंटी के साथ आ रहा है और काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। चलिए फ्रेंड्स इसको मैं आपको पावर बैंक के साथ भी कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। ये पावर बैंक के साथ मैं कनेक्ट कर रहा हूँ इसे। देखिए जैसे मैंने पावर बैंक के साथ कनेक्ट किया है, 2 LED बल्ब इसके साथ जलने लगी और आप देख सकते हो इसके अंदर फ़ैन भी स्टार्ट हो गए हैं। और फ्रेंड्स आप मानोगे नहीं, काफ़ी अच्छी कूलिंग दे रहे हैं, काफ़ी अच्छी एयर है इनकी। और सबसे बड़ी खासियत इनकी इस चिल मैट की है कि आप इसे अलग अलग अपने साइज़ के हिसाब से स्टैंड भी कर सकते हो। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट लग रहा है फ्रेंड्स मुझे। एयर भी इसकी काफ़ी अच्छी है और 2 फैन के साथ आ रहा है। आपका कोई भी लैपटॉप है, आप उस लैपटॉप को इसके ऊपर रख सकते हो। काफ़ी अच्छी एयर देगा ये। देखिए पूरे साइज़ के साथ आपका जो लैपटॉप है वो आ जाएगा इसके अंदर। और काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है फ्रेंड्स। आप इसे अमेज़ोन से परचेज़ कर सकते हो। उसका परचेजिंग का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से ले सकते हो ये लैपकेयर का। और फ्रेंड्स इसका कैसा रिव्यू यानी कैसा मैं इसको यूज़ करके देखूँगा और कैसा रहा यूज़ करने के अंदर, मैं इसके ऊपर भी ज़रूर एक वीडियो बनाऊँगा, आप ज़रूर देखिएगा।